क्या कभी सोचा है जंगली हाथी की सूंड में ऐसे लकड़ी के टुकड़े क्यों रखे जाते हैं? जब भी कोई हाथी बीमार पड़ता है या घायल हो जाता है तो सबसे पहले डॉक्टर उसे बेहोश करके ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत तब आती है जब हाथी बेहोश होकर जमीन पर लुढ़क जाता है, क्योंकि हाथी सिर्फ इसी सूंड से सांस लेता है और बेहोशी की हालत में अगर ये सूंड जमीन पर दब जाए या अंदर से बंद हो जाए तो हाथी का दम घुट सकता है। तो डॉक्टर क्या करते हैं, वो सूंड के अंदर लकड़ी की ऐसी सलाख डाल देते हैं जिससे हवा का रास्ता खुला रहे।